हाय दिस इज डॉक्टर जीन एंड वेलकम टू यूट्यूब चैनल जीन फार्मेसी। आज हम डिस्कस करेंगे फीवर विद प्रोडक्टिव कफ। जब भी ओपीडी में एक पेशेंट आ जाता है उसको फीवर भी होती है, उसके साथ प्रोडक्टिव कफ भी होती है। कुछ सिम्टम्स उस पेशेंट में हम देखते हैं, तो उस पेशेंट के सिम्टम्स के बिना पे हम जाते उसके स्पेसिफिक ट्रीटमेंट पे। इससे पहले जो हमने वीडियो बनाई थी उसकी जो है वो फीवर विद ड्राई कफ थी। ये हमारे पास फीवर विद प्रोडक्टिव कफ है। तो अच्छा, जब भी पेशेंट्स आते हैं इन द ओपीडी में, तो आप ये सिम्टम्स या चीफ कंप्लाइंट्स आप उसके देखते हैं, उसके बाद ट्रीटमेंट पे जाते हैं। तो सबसे पहले उसको ज़रूर फीवर होगी, उसके बाद उसको प्रोडक्टिव कफ आएगी, प्रोडक्टिव कफ होगी। स्पूटम प्रोडक्शंस, पोस्ट नेजल ड्रिप जो कि मोस्टली इन द म्यूकस सिक्रीशंस होती है, जो कि आपके थ्रोट के बेक एरिया पे जाती है। तो आपको उसे पता चल जाता है कि उसकी स्पूटम है, उसकी म्यूकस सिक्रीशंस होती है। जब भी आप सांस लेते हैं उस टाइम, या कफ आती है तो उस टाइम ये जो है पोस्ट नेजल ड्रिप हो जाती है। अच्छा, रैपिड ब्रीथिंग और डिफ़िकल्टी ब्रीथिंग, उसको पेशेंट्स को डिफ़िकल्टीज होती है इन ब्रीथिंग, और रैपिड ब्रीथिंग उसको आती है। और उसकी मेन वजह ये है कि उसकी स्पूटम प्रोडक्शंस इन द ब्रोंकाई में ज़्यादा हो जाती है, तो उसकी वजह से उसको सांस लेने में मसला आता है। तो उसकी वजह से वो जल्दी सांस लेता है। उसकी वजह ये है कि उसकी बॉडी में ऑक्सीजन की लैक होती है, तो उसकी वजह से, और उसको डिफ़िकल्टीज होती है ड्यू टू कंस्ट्रक्शंस ऑफ द ब्रोंकाई, due to overloading of sputum productions। तो ये होती है वीजिंग। अगर उसको स्कल्टेशंस हम करते हैं तो उसको एक वीजिंग लाइक साउंड हो जाती है, वीज साउंड मेनली प्रोड्यूस हो जाती है, वीज होती है। स्किन टर्निंग ब्लू कलर्स, अगर उसकी स्किन को हम देखते हैं तो उसको, अगर फीवर प्रोडक्टिव कफ ज़्यादा है तो उसको हम अगर स्किन कलर देखते हैं तो उसकी ब्लू कलर लाइक होती है, क्योंकि वहाँ पे ऑक्सीजन की कमी आती है और उसकी स्किन में, उसकी होल बॉडी में ऑक्सीजन की लेक होती है, तो उसकी वजह से उसकी बॉडी बिकम ब्लू कलर हो जाती है। आज उसके बाद चेस्ट पेन, चेस्ट टाइटनेस हो जाती है, उसकी चेस्ट उसमें सीवियर पेन प्रोड्यूस हो जाता है जब भी वो कफ करता है। तो उससे हमें पता चल जाता है कि ये जो है प्रोडक्टिव कफ है। तो उसके बिना पे हम जो है वो स्पेसिफिक रैशनल थेरेपी पे जाते हैं। एक स्पेसिफिक थेरेपी है जिसको हम सबसे पहले हम टैबलेट्स, एंटीबायोटिक्स देंगे, जो भी क्लेरिथ्रोमाइसिन में जो ग्रुप भी जो एंटीबायोटिक्स भी आपके साथ अवेलेबल हो, क्लेरिसिट, क्लैरिटिक, रिथमो, इन तीनों एंटीबायोटिक्स में जो भी अवेलेबल हो, 250 मिलीग्राम, 500 मिलीग्राम, डिपेंड अपॉन ऑन एज एंड सीवियरिटी ऑफ इन्फेक्शंस। तो आप 3 टाइम अ डे या 2 टाइम BD एंड TDS आप प्रिस्क्राइब कर सकते हैं। अगर ये आपके पास नहीं है तो आप सिप्सपैन, सिफिगेट या सिफेम 400 मिलीग्राम सिफिक्साइम्स पे जाते हैं, और ये दिन में आप OD टैबलेट, ये कैप्सूल आप दिन में OD लेते हैं, मतलब दिन में एक दफ़ा आप लेते हैं रात को। तो इससे काफ़ी हद तक आपकी जो इन्फेक्शंस है इन ब्रोंकाई एरिया में, जो कि स्पूटम प्रोडक्शंस उसकी रिस्पॉन्स है, तो वो काफ़ी हद तक इस एंटीबायोटिक्स के साथ कवर हो जाती है। उसके बाद सिर्फ हाइड्रोलिन DM या कॉफरेस्ट या पल्मोनाल, जो कि मोस्टली हम यूज़ करते हैं इन प्रोडक्टिव कफ में, या रिल्टस भी आते हैं, उसमें बहुत ज़्यादा आजकल अवेलेबल है। तो इसमें जो भी अगर आप सिरप लेते हैं तो उससे काफ़ी हद तक आपकी जो कि प्रोडक्शंस कफ जो है वो प्रोड्यूस हो जाती है, प्रोडक्टिव हो जाती है, और जो भी वो स्पूटम वहाँ पे होती है तो वो बाहर आ जाता है। इसके साथ मैं मज़ीद आपको ये भी कहूँ कि अगर आपने प्रोडक्टिव कफ में बहुत ज़्यादा एंटीबायोटिक यूज़ की है और आपको उसकी रिलीफ नहीं आ रही, और आपको पता है कि जी अब कफ भी बंद हुई है, जो स्पूटम प्रोडक्शन है वो भी बंद हुई है, लेकिन आपकी जो कफ है अभी भी आ रही है, तो मैं आपको एक और भी इसमें ऐड करता हूँ कि जी आप उस टाइम जो एंटीबायोटिक यूज़ किए तो वहाँ पे इन्फेक्शन जो है वो ख़त्म हो गई है, लेकिन वहाँ पे फिर भी कफ आ रही है, और जो स्पूटम प्रोडक्शन है वो अभी वहाँ पे सूख गया है।
جو ہے ابھی نہیں آ رہی. تو اس کی مین وجہ یہ ہے کہ آپ نے اینٹی بایوٹک زیادہ یوز کیے لیکن آپ کے ساتھ کا جو پروڈکٹیو کف یا پروڈکٹیو ایکسپیکٹورنٹس کی وہاں پہ ضرورت تھی تو آپ نے وہ یوز نہیں کی. تو اس لیے یہاں پہ آپ ایسا کریں کہ تھوڑا سا اسٹیرائڈز لیں, میٹیسالس, ڈینٹوکورٹرین, جو بھی اسٹیرائڈز ہے 2 ٹائم اے ڈے آپ یوز کریں. اس کی پراپر ٹریٹمنٹ ڈوز ہے جو کہ میں نے آپ کے بہت زیادہ لیکچرز ویڈیوز میں بتائی ہوئی ہیں. تو اس بنا پہ آپ اس پہ جائیں اور تھوڑا سا جو اسٹیرائڈز لیں. تو اسٹیرائڈز کی مین وجہ یہی کہ وہ جو سپوٹم ہے اس کو اگین وہاں پہ آپ کی باڈی یا آپ کی چیسٹ سے جو ہے وہ ایکسپیل کرے گی اور وہاں پہ کف میں باہر آ جائے گی. تو یہ بھی ایک ہے. اچھا, اس کے بعد ٹیبلٹ آپ ریجکس یا ریجکس اور نہیں سافٹن لورن لینے سے جارڈن جو بھی جا سکتے ہیں نان سیڈیٹیو اینٹی الرجک ڈرگ سے, تو آپ اس پہ بھی جا سکتے ہیں. دن میں 2 دفعہ یا 1 دفعہ آپ یوز کر سکتے ہیں. اچھا, اس کے بعد ٹیبلٹ پیراسٹامول پیراڈول پہ جاتے ہیں کہ اگر اس کے ساتھ فیور ہوتی ہے تو ضرور آپ پیراڈول دیتے ہیں. اگر اس کو ہائی فیور ہے تو اس کو 2 ٹائم پر ڈے مطلب 6 ٹیبلٹس پر ڈے آپ یوز کر سکتے ہیں. لیکن مور دین 12 ٹیبلٹس آپ ڈے میں زیادہ سے یوز نہ کریں کیونکہ آپ کو ہیپاٹائٹس کے چانسز بھی ہو سکتے ہیں. تو یو شوڈ گو ٹوورڈ 2 ٹیبلٹس اگر ہائی فیور ہے. اگر ہائی فیور نہیں ہے تو آپ 1 ٹیبلٹس یوز کریں پر ڈے. اوکے, دس آل اباؤٹ دا فیور وتھ پروڈکٹیو کف. اس سے پہلے جو ہم نے بھی ویڈیو بنائی تھی وہ فیور ود جو ڈرائی کف تھی. اس کے بعد بھی ہم بنائیں گے پروڈکٹیو کف وتھ پوسٹ نیزل ڈرپ, اس کی اگلی ویڈیو. اور اس کے بعد ہم بنائیں گے فیور وتھ چل اینڈ ریگورز RX ٹریٹمنٹس, وہاں بنائیں گے. اوکے, تھینک یو, اللہ حافظ.